हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं आईटेल मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है तो कैसे सही करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। अब यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ वॉल्यूम पर आ जाना है और यहाँ पर आपको चेक करना है। अगर मीडिया वॉल्यूम कम रहेगा और रिंगटोन वॉल्यूम या अलार्म नोटिफिकेशन इनमें से कोई भी वॉल्यूम आपका कम रहेगा तो आपको इसे फुल कर देना है। तो देखिए यहाँ पर हमने फुल कर दिया। इतना आपको चेक करना है। चेक करने के बाद अब यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन को डीएनडी मोड भी कहते हैं। तो इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर चेक करना है। अगर यह चालू रहेगा तो इसे बंद कर देना है। तो देखिए हमारे फ़ोन में बंद है। इतना चेक करने के बाद अब आना है बैक होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। कैसे रीस्टार्ट करेंगे? तो देखिए जो फ़ोन का पावर बटन है जिससे मोबाइल लॉक होती है, इस बटन को कुछ सेकंड तक दबाकर रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीस्टार्ट का, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका फ़ोन अपने आप ही स्विच ऑफ होकर स्विच ऑन हो जाएगा। इससे आपका कुछ भी डिलीट नहीं होगा, जैसे कि फ़ोटो, वीडियो, कॉन्टैक्ट नंबर, कोई भी डाटा आपका डिलीट नहीं होगा और जो भी फ़ोन में प्रॉब्लम रहेगी सब सही हो जाएगी। तो आपके फ़ोन में साउंड आने लगेगा। इस तरह आप सही कर सकते हैं। अगर आपके नेटवर्क में कोई प्रॉब्लम रहेगी तो वो भी सही हो जाएगी। तो इस तरह सही कर पाएंगे। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।